दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा ही मिक्सर आवाज़ कर रहा है। इसका आवाज़ करने का कारण ये है कि इसका बुश खराब है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा ही आवाज़ कर रहा है। देख सकते हैं पूरा बुश इसका ढक है। तो दोस्तों, आज इसका बुश चेंज करेंगे। अब बुश कैसे चेंज किया जाता है वो बताएंगे। फुल वीडियो देखिएगा। मिक्सर खोलने से पहले पहले हम इसका पहले ऊपर का कपलर खोल लेंगे। दो पेचकस ले लेना है इस तरह से, और इसको इस तरह से ऊपर की ओर चढ़ाना है। जैसा कि देख सकते हैं मेरा कपलर निकल गया। उसका बाद आपको पीछे में स्क्रू रहता है, इसको खोल लेना है। इसको खोल लेना है। यहाँ से पहले जहाँ जहाँ तार लगा हुआ है आप वहाँ वहाँ का फोटो मोबाइल से खींच के आप इसको याद रख सकते हैं कि आपको याद रहे कौन सा तार कहाँ लगा हुआ है। पहले यहाँ से पहले हम खोल के हटा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्विच में है, इसको हटा लेंगे खोल के हम सब जितना तार है। बहुत ज़्यादा टाइट है ये। अगर ये आपको नहीं खुल रहा है तो यहाँ पर देख, ये वाला ऊपर वाला इसको हल्का सा चाड़ेंगे तो ये खुल जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए, देखिए कितना आसानी से निकल गया। अगर ये वाला किसी से भी नहीं खुलता, बस यहाँ पर बुश, यहाँ पर हल्का सा छेदा जो रहता है उसमें हल्का पुश करेंगे, ये आसानी से आपका निकल जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं ये मेरा कितना आसानी से निकल गया था। अब इसको मोटर खोलने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 4 स्क्रू है। ये चारों स्क्रू को खोलेंगे। चारों स्क्रू से खोलने से पहले पहले आपको व्हाइटनर ले लेना है या कुछ से इसको बॉडी को दाग दाग दे देना है। जैसे ऐसे करके यहाँ से दाग दे देना है। ये फिट करने से हमको याद रहा है इसी टाइप का फिट करना है। चलिए अब चारों स्क्रू खोल लेते हैं। मेरा ये चारों स्क्रू खुल गया है। अब इसको ऐसे इस तरह से पलट देना है। पलट के ऊपर वाला को हटा लेंगे और इसको ऊपर का मिक्सर का मोटर को निकाल लेना है। इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। देख रहे हैं पूरा ये बुश पूरा खराब है। अब ये मोटर खोलने से पहले हम इसको मोटर में भी व्हाइटनर से दाग दे देंगे। इस तरह से एक साइड दाग दे देना है। दाग इसलिए देना है कि जैसे ये फिट था मोटर शुरू में भी वैसे ही फिट करेंगे। आपको आसानी होगा कि कंफ्यूज नहीं होगा किधर से क्या करना है। अब इसको हम कार्बन को पहले हटा लेंगे। दोनों साइड से कार्बन को हटा लेना है और ऐसा वाला को रोटी खींच लेना है और इस तरह से मेरा दोनों साइड का खुल गया है। अब इसको पहले ऊपर वाला उठाना है इस तरह से, फिर आर्मेचर को उठाना है इस तरह से,
इसको आर्मेचर को डाल के देखते हैं, देख रहे जैसा कि ये पूरा ढाक है किस तरह। अब इसका हम बुश साइज ले लेंगे 048 इसका बुश नंबर आता है, इसका बुश साइज। इसमें बुश घुसा के भी देख लेंगे कि बुश इसमें सही बैठ रहा है कि नहीं। पहले इसको सिरेज कागज से इसको साफ कर लेना है, सिरेज कागज से इस तरह से साफ कर लेना है अच्छी तरह से। अब इसमें बुश को लगा के देखेंगे कौन सा बुश इसमें आ रहा है। इसमें शायद 048 आता है, चेक कर लेंगे। ये बहुत टाइट चल रहा है। 048 में भी बहुत साइज का आता है बुश, और एक्स आता है, 1x आता है। इसीलिए मेरा पास सब टाइप का है, तो इसको हम लगा के देख लेंगे कि कौन सा बुश मेरा इसमें आ रहा है। ये हल्का जाम पकड़ेगा, इसको अच्छी तरह से पहले साफ कर लेना है। जैसा कि देख सकते हैं ये मेरा बुश इसमें आ गया। यही बुश हम इस बॉडी में लगाएंगे। इस बॉडी से बुश निकालने के लिए पहले हम इसको इस तरह से पेचकस से इसको ऐसे करके चाह देना है, या हल्का हल्का। जैसा कि देख सकते हैं ये बुश निकल गया। अभी ये वाला पत्ती निकालना है हमको। इसको पत्ती निकालने के लिए कुछ है, पेचकस को इस तरह से ऊपर से इस तरह से रखना है। देख लीजिए, पेचकस को यहाँ पर इस तरह रखना, पत्ती का ऊपर, और इसको ठोकना है। अपने से बैलेंस बना लीजिए और हथौड़ी से इस तरह से ठोकना है बहुत आसानी से। जैसे मेरा ये निकल गया, देखिए पत्ती भी निकल गया कितना आसानी से। अब इसमें हम बुश ठोकेंगे। बुश ठोकने के लिए हम इसमें बुश को इस तरह से बैठा लेंगे। उसके बाद ये नंदा होता है, ये नंदा को इस तरह से लगा लेना है। इस तरह से लगाने के बाद इसमें हल्का नंदा के ऊपर मोबिल डाल देना है। ये तेल डाल दीजिएगा, मोबिल डालिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इससे आपका जल्दी ये सूखेगा नहीं। जैसा हम इसमें मोबिल डाल दिए। अब बुश पत्ती को लेना है, इस तरह से बैठा लेना है, और इसको ठोकने के लिए 2 पेचकस का जरूरत पड़ेगा। 2 पेचकस ले लीजिएगा। एक से हल्का यहाँ पर ऐसे दबा कर रखना है, और दूसरा यहाँ पर इस तरह से लगाना है, और जो दूसरा वाला उसमें हथौड़ी से, देख लीजिए, हथौड़ी से इसको ठोकना है। ठोका गया एक साइड, जिस साइड ठोकाया फिर उस साइड एक पेचकस हम रख देंगे, और दूसरा साइड फिर से ठोकेंगे। जैसा कि देख रहे हैं मेरा कितना आसानी से ये बैठ रहा है। फिर जिस साइड नहीं बैठा है उस साइड ऐसे ही सब तरफ से बराबर इसको ठोक देना है। जैसा कि देख सकते हैं ये मेरा बुश ठोका गया।
दोस्तों अब इसको फिट करने के लिए पहले आर्मेचर को ले लेंगे और इसको खोलने पर पहले आपको देखिए ये छर्रा भी मिलता है, इसलिए पहले आर्मेचर के ऊपर ग्रीस लगा लेना है, फिर ये आपको छर्रा को ऐसे कर देना है और फिर उसके बाद जो दागी दिए तो पहले व्हाइटनर का देखिए वही साइड से इसको इसी तरह से डाल देना है। डालने के बाद फिर आर्मेचर को इसमें लगाना है। आर्मेचर लगाने के बाद फिर इसका दागी देख सकते हैं यहाँ पर है, दागी दागी वाला को साइड में एक साथ कभी भी देखिए ये कटा हुआ रहता है इसमें, और ये वाला ये भी इसको बराबर में रखिएगा तभी आसानी से घुसेगा। जैसा मेरा ये घुस गया इसको हल्का हल्का हथौड़ी से ठोक देना है, ये मेरा बैठ गया। अब इसका स्क्रू ले लेना है, अब इसका स्क्रू ले लेना है। दोनों साइड लगा देना इसको अच्छे से टाइट करके। हल्का हल्का पहले टाइट कर लेना दोनों साइड से, इसको यहाँ पर हथौड़ी से हल्का हल्का ठोके बराबर हो जाएगा। और देख रहे कैसा फ्री हो गया है, इसको फुल टाइट कर देना है। जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों मेरा कितना आसानी से ये पूरा फ्री हो गया है, फुल टाइट करके। ये मेरा मोटर फिट हो गया। अब इसमें कार्बन लगाएंगे दोनों साइड। दोनों साइड कार्बन लगाएंगे। जैसा देख सकते हैं ये कार्बन स्प्रिंग से बाहर निकल गया, इससे कोई दिक्कत नहीं है। अब बस इसको ऐसे ही इस तरह से घुसा देना है और कार्बन को स्प्रिंग को भी इस तरह से लगा देना है। फिर इसका जो लॉक रहता है ये ऊपर से अगर उसको नहीं लगा पाइएगा तो फिर आप नया ही कार्बन एक ले लीजिएगा। अब बस इस तरह से डाल देना है, इस तरह से लॉक कर देना है। तो ये मेरा मोटर फिट हो गया। देख सकते हैं कितना आसानी से ये मेरा मोटर फिट हो गया। अब इसको बॉडी में फिट करेंगे। बॉडी में फिट कैसे किया जाए तो बताएंगे। दोस्तों इसको बॉडी में फिट करने के लिए देखिए जिधर ये 4 तार निकला हुआ है ये स्विच का, इसको इस साइड रखेंगे और इस तरह से डाल देंगे। और यहाँ पर वाशर देख सकते हैं, वाशर है और ये वाला इसका घाट देख सकते हैं। बस यही वाला वाशर में आपको बैठा देना है इस तरीके से। देखिए ये बैठ गया है। अब इसका ऊपर वाला लेंगे ये, और इसका मार्क जो लगाए थे इस बॉडी में मार्क देख लेंगे। देखिए यहाँ पर ये मार्क है और इससे ढक्कन में भी मार्क देखिए। बस ये मार्क को इस मार्क से मिला देना, मिला दिए। ये जैसे मेरा बैठ गया है। अब इसको हम पलटेंगे। पलटने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि स्क्रू का है और उसमें 4 स्क्रू जो खोले थे इसको चारों स्क्रू वापस डालेंगे।
तो ये मेरा बॉडी में टाइट हो गया है, ये टाइट हो गया मेरा ये अच्छा तरह से। अब इसमें हम कनेक्शन करेंगे। कन, दोस्तों अब इसको चला के देख लेते हैं मेरा मिक्सर सही हुआ या नहीं हुआ है। तो जैसा कि देख सकते हैं मेरा मिक्सर सही हो गया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।